ये हमारे पेशेंट है रिंकू जी। क्या प्रॉब्लम थी आपको? हिचकी की प्रॉब्लम थी 4 दिन से 4 दिन से हिचकियाँ ही आ रही थी लगातार। लगातार। तो उसकी वजह से आप खाने में भी दिक्कत हो रही होगी। खाने में दिक्कत थी, बहुत परेशानी, गले में दर्द। ओहो। तो इनको हमने कल ट्रीटमेंट दिया टीसीएम का, कुछ इनको हमने मैग्नेट्स लगाई। पॉइंट थे इनके, आप नोट करना चाहें तो SP4, P6, CV10 और CV13 को सीडेट किया। अब कैसी है, कल पॉइंट लगाए आपको? कल सर आ गई। कितने %? अभी तो आ नहीं रही। 100% ठीक हाँ हो? जी। चलिए ठीक है, संतुष्ट हैं आप एक्यूप्रेशर से? हाँ जी। ओके।